हेलो गाइज, क्या आपके भी पास में सैमसंग का मोबाइल है? कोई भी सैमसंग गैलेक्सी मोबाइल या कोई भी सैमसंग का कोई भी मॉडल सैमसंग का मोबाइल है, उस मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो उस प्रॉब्लम को ठीक करना चाहते हो? कैसे करते हैं साउंड प्रॉब्लम, जिससे कि आप कोई भी म्यूजिक वगैरह लगाओ, कोई भी यूट्यूब पे वीडियोज़ वगैरह देखो या फिर कोई सॉन्ग वगैरह सुनो तो उस पर आवाज़ प्रॉपरली आए, सही तरीके से आए, साउंड प्रॉब्लम को ठीक करना चाहते हो? तो गाइज आपको करना है कि हमारे इस वीडियो को पूरा जरूरत है। इस वीडियो को देखने के बाद आप 2-3 सेटिंग करने के बाद आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम ठीक आ जाएगी। आपके सैमसंग मोबाइल में आसानी से आवाज आने लगेगी, साउंड होने लगेगी। जो भी आप सॉन्ग वगैरह लगाओगे तो वहाँ पे आवाज आएगी, साउंड सॉन्ग वगैरह बजेगा। तो उस प्रॉब्लम को ठीक करना है तो सिंपली गाइज आपको करना है गाइज, वीडियो को आगे शुरू करने से पहले गाइज, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऐसे ऑल पर सेट कर देना है, जिससे कि आने वाली हमारी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो गाइज फोन में साउंड सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको करना है कि आपको अपने फोन में यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर देना है। जैसे कि मैं अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर देता हूँ। सेटिंग ओपन करने के बाद सिंपली गाइज यहाँ से आप ऊपर की ओर स्क्रॉल कर देना है। जैसे कि गाइज मैंने आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको दिखेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो सिंपली गाइज आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे कोई 2 ऑप्शन है, वाइब्रेट, म्यूट और साउंड। अगर आपके फोन में यहाँ पे म्यूट या वाइब्रेट पे ऑन किया हुआ तो सबसे पहले आपको यहाँ पे साउंड, जैसे कि आपको म्यूट पे ऑन है तो सबसे पहले आपको साउंड पे ऑन कर देना है। साउंड वाले फंक्शन को यहाँ से चालू कर देना, ऑन कर देना है। यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में तो आपको गाइस जहाँ पे ये करना है, साउंड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे इसको ऑन कर देना है, इसको चालू कर देना है। फिर आपको करना है कि यहाँ से बैक आ जाना है। आपको अपने फोन में साउंड चालू करने की, सॉन्ग वगैरह चालू करने की कोशिश करना, आपके फोन में होता है कि नहीं होता। ये ऑन करने के बाद सिंपली गाइस यहाँ से आपको वॉल्यूम वाले सेक्शन पर चले जाना है। वॉल्यूम वाले सेक्शन पर चले जाने का सिंपली गाइज यहाँ से आपको ये जो ऑफ वगैरह है उनको, मीडिया वगैरह उनको ऐसे ऑन कर देना है। ऐसे आपके फ़ोन में, जैसे कि आपके फ़ोन में बजता है कि नहीं बजता, वो ऐसे ऑन वगैरह कर देना है। इनको भी ऐसे फुल कर देना है। इसके बाद में सिंपली गाइज आपको करना है कि यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद सिंपली गाइज यहाँ पे आपको सेकंड स्टेप में करना है कि गाइज यहाँ से आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल कर देना है। ऊपर की ओर स्क्रॉल करने सिंपली आपको जनरल मैनेजमेंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी के ऊपर जनरल मैनेजमेंट, सिंपली गाइज आपको जनरल मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जनरल मैनेजमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक, आपके फोन की जनरल मैनेजमेंट की सारी सेटिंग यहाँ पे आपको देखनी है। यहाँ पे आपको रीसेट करके सेटिंग होगी, वो आपको फाइन कर देना है। यहाँ पे ऊपर की ओर होगी, आपको नीचे की ओर, सिंपली गाइज आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर देना है। यहाँ पे पर्सनल डिक्शनरी के नीचे आपको रीसेट करके ये ऑप्शन है, सेटिंग दिखाई दे, सिंपली रीसेट वाली सेटिंग पर क्लिक कर देना है। रीसेट वाली सेक्शन में आपको रीसेट की सारी सेटिंग आपको देखने में, सिंपली गाइज ऊपर की यहाँ पे रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो सिंपली गाइज आपको रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको रीसेट आपको ऑल सेटिंग पे क्लिक कर, यहाँ पे देखोगे आप रीसेट विल सेटिंग ऑन योर फोन एक्सेप्ट, सिक्योरिटी सेटिंग हो जाएगी, लैंग्वेज सेटिंग हो जाएगी, अकाउंट सेटिंग हो जाएगी, पर्सनल डेटा हो जाएगी, सेटिंग और डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में सेटिंग को ऑन कर दे, इसको सेटिंग कर दे, 2-3 मिनट लेगा आपकी सेटिंग हो जाए। सिंपली रीसेट सेटिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपका जो भी पासवर्ड है इस पर भी टाइप करके आपको ये सेटिंग कर देना है। इसके बाद में आपका फ़ोन यहाँ से रीसेट हो जाएगा। इसके बाद आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने में आपकी रीसेट हो जाएगी। फिर आपको करना है कि दोबारा आपको अपने फ़ोन में आपको कोई भी म्यूजिक वगैरह चला के देखना है कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है। वो आपको देखने की कोशिश करनी है कि आपको म्यूजिक चल रहा है कि नहीं चल रहा है। उसके बाद आपका म्यूजिक चलने लगेगा, साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाए। जैसे कि गाइज मैं अपने फ़ोन में से यहाँ पे म्यूजिक वगैरह चला के दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे सिंपली यहाँ पे क्लिक कर दिया, यहाँ पे मैं साउंड पे चले जाता, आप देखोगे मेरे में यहाँ पे म्यूजिक की प्रॉब्लम ठीक हो गई। तो गाइज कुछ इस प्रकार आप बड़ी आसानी से सैमसंग में साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, जिससे कि आपके फोन में जो म्यूजिक में साउंड आसानी से आने लगेगा, बजने लगेगा। जी हाँ गाइज, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट जरूर करें, जिससे कि आने वाली हमारी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके।